Hello students, welcome back in our social studies class. Today we are going to continue our first chapter of political science, and the name of the chapter is What is Democracy? Why Democracy? So our today's topic is summary of the definition. Yes, of course, today I am going to give you the summary about the definition. Let us sum up the discussion so far. We started with a simple definition, and the definition is democracy is a form of government in which rulers are elected by the people, right? This is the simple definition which given earlier at the time of starting the chapter. So students, we found that this definition was not adequate, right? Unless we explain some of the keywords used in it. So through a series of examples, we worked out about four features of democracy as a form of government, and accordingly democracy is a form of government in which, first of all, rulers elected by the people take all the major decisions. Students, humne ye chapter start kiya tha ek discussion se aur find out kiya tha ek definition democracy ka, par ye democracy ka definition apne aap mein sab kuch fulfill tarike se express nahi kar sakta. डेफिनेशन क्या था? डेमोक्रेसी इज अ फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इन विच द रूलर्स आर इलेक्टेड बाय द पीपल. सो फॉर एक्सप्लेनिंग दिस डेफिनेशन, लेटर वी टेकिंग सम ऑफ द वर्ड एंड मेकिंग सम ऑफ द फीचर्स. व्हाट काइंड ऑफ फीचर्स? द रूलर्स, व्हाटएवर द पर्सन इज इलेक्टेड एज एन रिप्रेजेंटेटिव बाय हुम? By the people, and all the decision making process having by these rulers, which elected by these by the people, right? Ruler किसके द्वारा चुना जाए? लोगों के द्वारा. और इस ruler के हाथ में सभी शक्तियां हों, सारे rights, सारे powers हों किस चीज के? Decision लेने के. The second, elections offer a choice and fair opportunity to the people to change the current rulers. Election hamesha ek choice offer kare, opportunity de logon ko kya karne ki? Current rulers ko change karne ki. Isse transparency aati hai. Isse current ruler ke andar apni kursi jane ka dar rehta hai. और इस डर की वजह से रूलर जो भी डिसीजन लेता है पीपल वेलफेयर का ही लेता है. अंडरस्टूड? नाउ नेक्स्ट, दिस चॉइस एंड अपॉर्चुनिटी इज अवेलेबल टू ऑल द पीपल ऑन एन इक्वल बेसिस. और ये चॉइस और अपॉर्चुनिटी देश के सभी लोगों के पास इक्वल बेसिस पर हो, विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन. और इफ यू से दैट the entire choices, the entire election procedure are based on universal adult franchise, it means one person, one vote, one value. Simple. The exercise of this choice leads to government limited by basic rules of the constitution and citizens' right. Ye choices kiske dwara lead ki jaye? Government limited by basic rules of the constitution and citizens right. हमेशा government को aware होना चाहिए, constitution जो है इस तरीके से framed हो कि citizens की rights और उनकी duties भी clearly express होती हों, और government रखवाला बने किसका? Citizens की rights का. और अगर कोई भी form of government ये सारे features इस definition को fulfill करते हैं, of course that particular system is called democratic. But one of the question arise here, why we follow the democracy? Why other form of government system is not good? Or what are the limitations they are having? What kind of differentiation in between the other form of government? What are the comparison? What are the dissimilarities? And overall, why
democracy is practiced. So an argument broke out in Madam Lingdo's class. She had finished teaching the previous section on what is democracy and asked the students if they thought democracy was the best form of government. Everyone had something to say. हमने सबने देखा कि एक डिस्कशन चल रहा था मैडम लिंडो की क्लास में और वो डिस्कशन था व्हाट इज डेमोक्रेसी. आगे चल करके अब एक नई डिबेट शुरू हुई है और चलिए पार्टिसिपेशन करते हैं इस डिबेट में. डिबेटिंग मेरिट्स ऑफ डेमोक्रेसी. योलांडा, वी लिव इन अ डेमोक्रेटिक कंट्री. ऑल ओवर द वर्ल्ड पीपल वांट डेमोक्रेसी. Countries that were non-democratic earlier were becoming democratic now. All great people have said nice things about democracy. So isn't it obvious that democracy is the best? Do we need to debate this? Yolanda kehta hai ki hum sabhi democratic country mein hain aur world ke har log democracy chahte hain. Even पहले जो कंट्री डेमोक्रेटिक नहीं थी वो आज डेमोक्रेटिक होती जा रही है, तो फिर इस पर डिबेट कैसी? इट मींस डेमोक्रेसी इज द बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट. टैंगनी, बट लिंगदो मैडम हैड सेड वी शुड नॉट एक्सेप्ट समथिंग जस्ट बिकॉज इट इज फेमस. तो एक बच्ची कहती है कि जैसा कि लिंगदो मैम ने कहा था कि हमें सिर्फ इसलिए किसी चीज को नहीं एक्सेप्ट कर लेना चाहिए क्योंकि वो बहुत फेमस है, जस्ट बिकॉज एवरीवन एल्स एक्सेप्ट, क्योंकि उसे सब एक्सेप्ट करें. इजंट इट पॉसिबल दैट एवरीवन इज फॉलोइंग अ रॉन्ग पाथ. क्या ऐसा हो सकता है कि सब लोग मिलकर के गलत रास्ते पर हों? जेनी, यस इट एक्चुअली इज अ रॉन्ग पाथ. व्हाट हैज डेमोक्रेसी ब्रॉट टू अवर कंट्री? जेनी कहती है हाँ बिल्कुल, सब गलत रास्ते पे हैं. आखिर डेमोक्रेसी ने हमारी कंट्री को दिया क्या है? 7 decades ऑफ डेमोक्रेसी एंड देर इज सो मच पॉवर्टी इन द कंट्री. 7 decade हो गए हैं डेमोक्रेसी को, यानी कि 70 years. डिकेड मीन्स पीरियड ऑफ 10 years. और इन 70 सालों में पॉवर्टी है हमारे देश में. तो अगर डेमोक्रेसी इतना ही अच्छा फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होता तो क्यों पॉवर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट और ऐसे तमाम तरीके के सोशल लेवल्स होते, राइट? Ribyang, but what has democracy got to do with it? Democracy kya karega iske liye? Do we have poverty because we are democratic, or do we have poverty despite being a democracy? Ribyang kehta hai ki isme democracy kya karega bhai? Kya democracy ne garibi lekar ke aayi hai ya democracy garibi se kisi tarike se connected hai? Then Jenny said, whatever, how does it make a difference? The point is that this can't be the best form of government. जो भी हो हम डिफरेंस कैसे करें? यहां तो एक बात क्लियर होती है कि डेमोक्रेसी भी, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट भी बेस्ट फॉर्म नहीं हो सकती गवर्नमेंट की. डेमोक्रेसी इज ऑल अबाउट चाओस, इनस्टेबिलिटी, करप्शन, हिपोक्रेसी, पॉलिटिकल पॉलिटिशियंस फाइट अमंग देमसेल्फ, हु केयर फॉर द कंट्री. इन रियालिटी अगर हम देखें, हम अपनी कंट्री की बात करें तो हमारे कंट्री में भी हम कहते हैं वी आर फॉलोइंग डेमोक्रेसी, बट इन रियलिटी इज इट डेमोक्रेटिक सिस्टम? वी आर हैविंग सो मच ऑफ करप्शन, हिपोक्रेसी, पॉलिटिशियंस आर फाइट, सेवरल अदर थिंग्स आर हैपन इन द कंट्री. सो इज इट गुड फॉर अस? सो व्हाट शुड वी हैव इंस्टेड? गो बैक टू द ब्रिटिश रूल? ऑलमैन कहता है तो फिर हमें क्या करना चाहिए? क्या हमारे देश को जो पहले गवर्नमेंट सिस्टम था या रूलिंग सिस्टम था ब्रिटिश गवर्नमेंट, क्या हमें उस ब्रिटिश रूल में चले जाना चाहिए और इनवाइट सम किंग टू रूल दिस कंट्री? या हमें पहले की तरह मोनार्की सिस्टम, किसी राजा को बुला करके अपना देश चलवाना चाहिए? रोज सेड, आई डोंट नो, मुझे नहीं पता. आई थिंक व्हाट दिस कंट्री नीड्स इज अ स्ट्रांग लीडर. मेरे हिसाब से हमारे देश को जरूरत किसकी है? एक स्ट्रांग लीडर की. Someone who does not have to bother about elections and parliament. एक ऐसा नेता जिसे कोई फर्क ना पड़ता हो इलेक्शन या पार्लियामेंट का. One leader should have all the powers. एक ऐसा लीडर जिसके पास सारी पावर्स है. He should be able to do whatever. जो कुछ भी कर सके. Needed to country's interest. That alone can remove corruption and poverty from this country.
Someone shouted, "This is called dictatorship." अगर किसी एक के पास सारी पावर हो और वो जो चाहे वो कर सकता हो, ऐसा सिस्टम तो क्या कहलाता है? ऐसा सिस्टम कहलाता है डिक्टेटरशिप. So what if that person starts using all these powers for himself? और अगर मान लो कि हम लोग डिक्टेटरशिप शुरू भी करें और उसके बाद जो डिक्टेटर है वो सारी पावर का इस्तेमाल सिर्फ अपने और अपनी फैमिली के वेलफेयर में करने लग जाए. What if he is corrupt himself? क्या हो जब वो डिक्टेटर खुद करप्ट हो? रोज, आई एम स्पीकिंग ओनली ऑफ द ऑनेस्ट सिंसियर एंड स्ट्रॉन्ग लीडर. पर मैं एक ऐसे लीडर की बात कर रही हूँ जो ऑनेस्ट हो, सिंसियर हो और स्ट्रॉन्ग हो. हुई, बट दैट इज नॉट फेयर. यू आर कंपेयरिंग अ रियल डेमोक्रेसी विद एन आइडियल डिक्टेटरशिप. ये तो फेयर नहीं है. हुई कहती है, आप तो कंपेयर कर रहे हो रियल डेमोक्रेसी को किससे? आइडियल डिक्टेटरशिप से. वी शुड कंपेयर एन आइडियल विद एन आइडियल. और अगर हमें कंपेयर करना है तो हमारा दोनों कंपैरिजन सेम होना चाहिए. या तो हम आइडियल को आइडियल से कंपेयर करें, द रियल विद रियल, या फिर हम रियल को रियल से कंपेयर करें. सो गो एंड चेक द रिकॉर्ड ऑफ डिक्टेटर्स इन रियल लाइफ. चेक करो रिकॉर्ड. हमारे वर्ल्ड में बहुत सारे देश ऐसे भी हैं जहां पर इन रियल मैनर द डिक्टेटरशिप सिस्टम फॉलो एंड दे आर मोस्ट करप्ट, selfish, brutal. It is just that we don't get to know about this. And what is worse, you can't even get rid of them. So, Madam Lindo was listening to this discussion with interest. Now she stepped in. Abhi tak kya ho raha tha? Ma'am shanti se sare bachon ke discussion ko sun rahi thi. Aur ab wo bhi participate karti hai. I was delighted to see you all arguing so passionately. I don't know who is right and who is wrong. That is for you to settle. But I did feel that you all wanted to speak your mind. You may have felt very bad if someone tried to stop you or if someone punished you for saying what you felt. Would you be able to do that in a country that is non-democratic? Is that a good argument for democracy? Lindo ma'am ne step out karte hue kaha, mujhe bahut acha laga ki aap sab ne बहुत ही पैशनेटली इस सारे डिस्कशन में हिस्सा लिया. मैं यहां ये तो नहीं कह सकती कि आप में से कौन सही या कौन गलत था, लेकिन मैं ये फील कर रही हूं कि आप सब बहुत ही फ्री माइंड से अपने डिस्कशन में शामिल थे. और अगर आपको इस डिस्कशन में इंटरप्शन किया जाता या फिर आपके व्यूज को एक्सप्रेस नहीं करने दिया जाता या आपको पनिश किया जाता, तो क्या तब आपको अच्छा लगता? क्या करते आप ऐसे देश में जहां आपको आजादी नहीं मिलती कुछ भी करने की? सो इज दैट अ गुड आर्ग्यूमेंट फॉर डेमोक्रेसी? तो क्या ये सही आर्ग्यूमेंट था डेमोक्रेसी का? अब ये आपको सोचना है कि अभी तक जितने बच्चों ने आर्ग्यूमेंट किया, क्या उनका आर्ग्यूमेंट रियल मैनर में करेक्ट था? डेमोक्रेसी कैसी है? क्या डेमोक्रेसी को हम बेस्ट फॉर्म माने गवर्नमेंट का, रूलिंग का, या डेमोक्रेसी में भी कमियां हैं? चलिए आगे देखते हैं. नाउ आर्ग्यूमेंट अगेंस्ट डेमोक्रेसी. दिस कन्वर्सेशन हैज मोस्ट ऑफ द आर्ग्यूमेंट दैट वी रूटीनली हियर अगेंस्ट डेमोक्रेसी. नाउ लेट अस गो ओवर सम ऑफ दीज आर्ग्यूमेंट्स. रियलिटी में अगर हम देखें तो इस तरह के कन्वर्सेशन रूटीन लाइफ में भी होते हैं. डेमोक्रेसी के खिलाफ कुछ बातें, उसके फेवर में कुछ बातें. So let us go over some of these arguments. First, leaders keep changing in a democracy. This leads to instability. चलिए अब थोड़ा डिस्कस करते हैं डेमोक्रेसी की कमियों को. डेमोक्रेसी में लीडर्स जो हैं वो बार बार बदलते हैं और उनके बार बार बदलने से माना जाता है कि इनस्टेबिलिटी आती है. आप किसी भी कंट्री का एग्जाम्पल देखिए. हम अपने इंडिया की बात करते हैं. हमारे इंडिया में भी रूलिंग का जो पैटर्न होता है वो पीरियड ऑफ 5 years होता है. एंड एवरी 5 years द इलेक्शन इज मस्ट गोइंग ऑन एंड देन ड्यू टू द इलेक्शन वी चूज अनदर पर्सन. इट्स नॉट श्योर दैट अगेन एंड अगेन सेम पर्सन कैन बी चूज, राइट? सो दिस लीड्स टू इनस्टेबिलिटी, करेक्ट? नाउ सेकेंड,
डेमोक्रेसी इज ऑल अबाउट पॉलिटिकल कॉम्पिटिशन एंड पावर प्ले. डेमोक्रेसी क्या है? पॉलिटिकल कॉम्पिटिशन और पावर प्ले है. देर इज नो स्कोप फॉर मोरालिटी. मोरालिटी पावर प्ले है. क्यों कहा हमने? हमने खुद ने देखा है कि जब भी इलेक्शंस आते हैं पॉलिटिकल पार्टीज बिल्कुल कॉम्पिटिटिव हो जाती हैं, बैनर्स लगाती हैं, एड्स करती हैं, बहुत सारे एडवर्टाइजमेंट्स करती हैं, और ऐसा लगता है सब कुछ पावर प्ले है, जो ज्यादा मजबूत होगा वो जीत जाएगा. तो क्या वास्तव में ये मोरालिटी के लिए इनके बीच में कोई स्कोप नहीं होता? सो मैनी पीपल हैव टू बी कंसल्टेड इन अ डेमोक्रेसी दैट इट लीड्स टू डिले. फिर डेमोक्रेसी में बहुत सारे लोगों के साथ कंसल्ट किया जाता है और इसकी वजह से बहुत लंबा डिले हो जाता है डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में. इलेक्टेड लीडर्स डू नॉट नो द बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ द पीपल, इट लीड्स टू बैड डिसीजन. कई बार ऐसा भी होता है कि इलेक्टेड लीडर्स जो होते हैं उनको लोगों का बेस्ट इंटरेस्ट पता ही नहीं होता, जिससे समटाइम्स दे आर टेकिंग बैड डिसीजंस. हाउ द डेमोक्रेसी लीड्स टू करप्शन? स्टूडेंट्स, यू नो दैट समटाइम द पॉलिटिशियंस और द पार्टी taking some kind of dirty tricks to win the election, right? कई बार ऐसा होता है कि electoral competitions में competition जीतने के लिए parties जो हैं वो dirty tricks का use करती हैं, bribe देती हैं, other तरीके से pressure बनाती हैं. जैसा हमने मैक्सिको में देखा था, मैक्सिको में government teachers के द्वारा पेरेंट्स को प्रेशराइज किया जा रहा था कि उन्हें वोट किसको करना है, सिर्फ और सिर्फ पीआरआई पार्टी. दैट्स रॉन्ग. दिस काइंड ऑफ एक्टिविटी कॉल्ड करप्शन एंड बेसिकली द इलेक्टोरल कंपटीशन बाय दिस सिस्टम इंक्रीज द करप्शन लेवल ऑफ करप्शन. नाउ नेक्स्ट, ऑर्डिनरी पीपल डोंट नो व्हाट इज गुड फॉर देम, दे शुड नॉट डिसाइड एनीथिंग. आम जो व्यक्ति होता है उसको तो पता ही नहीं होता उसके लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है. एक आम व्यक्ति के दिन की शुरुआत उसके अपने पर्सनल कामों से होती है और रात उन्हीं कामों पे खत्म हो जाती है. उसे कोई लेना देना नहीं है पॉलिटिकली देश में क्या हो रहा है, कहाँ करप्शन है, कौन जीता कौन हारा, कौन गवर्नमेंट चला रहा है, क्या सिस्टम बन रहा है. आम आदमी को अपनी जो नॉर्मल लाइफ है वो कैसे रन ऑफ होगी, बस उनसे लेना देना होगा. In reality, they should not decide anything. Hope you guys understand. So, are there some other arguments against democracy that you can think of? क्या आपके पास है ऐसी कोई argument? वो तो जरूर बताइएगा. Which of these can apply to misuse of any form of government? Which of these do you agree with? Which of these arguments apply mainly to democracy? Right? So clearly democracy is not a magical solution for all the problems. यहाँ पर एक चीज तो निकल करके आ गई कि democracy जो है कोई magical solution नहीं दे सकता. Problems हैं, बहुत सारी problems हैं society में. It has not ended poverty in our country and in other parts of the world as well. Democracy as a form of government only ensure that people take their own decisions. This does not guarantee that their decision will be good. Democracy सिर्फ ये ensure करती है कि लोगों को अपना decision रखने का अधिकार है, लेकिन ये guarantee नहीं दे सकती कि वो जो भी decision लिया गया है आम जनता के द्वारा वो हमेशा सही होगा. Because people can make mistake. Involving the people in these discussion does lead to delay in discussion decision making. It is quite obvious too. जब भी हम लोगों को शामिल करते हैं किसी डिसीजन प्रोसीजर में तो बहुत सारे लोगों के अपने अपने व्यूज होंगे और ये बहुत ज्यादा डिले भी करता है डिसीजन मेकिंग को. इट इज ऑल्सो ट्रू दैट डेमोक्रेसी लीड्स टू फ्रीक्वेंट चेंजिंग इन लीडरशिप. ये बात भी सही है कि डेमोक्रेसी जो है वो फ्रीक्वेंट चेंजेस लेकर के आता है लीडरशिप में. समटाइम दिस कैन सेट बैक बिग डिसीजन एंड इफेक्ट द गवर्नमेंट एफिशियंसी. कई बार ऐसा भी होता है कि गवर्नमेंट एफिशिएंसी को इफेक्ट होता है ऐसे डिसीजन से. तो दीज आर्ग्यूमेंट शो दैट
democracy of the kind we see may not be the ideal form of government. But that is not a question we face in real life. The real question we face in different is democracy better than other forms of government? हमारा तो क्वेश्चन ही नहीं है कि डेमोक्रेसी जो है आइडियल फॉर्म है गवर्नमेंट का या नहीं. हम तो यहाँ ये बात कर रहे हैं कि क्या डेमोक्रेसी को अगर हम कंपेयर करें अदर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में लाइक मोनार्की, डिक्टेटरशिप एंड डेमोक्रेसी दैट आर देयर फॉर अस टू चूज फ्रॉम. सो वी आर हैविंग द रियल क्वेश्चन इज हियर इज डेमोक्रेसी बेटर फॉर्म देन अदर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट or it is also equivalent to them. So let us argue for democracy. China's famine of 1958 to 61 was the worst recorded famine in the world. In sabhi debate ko abhi hum ek result pe pahunchane ki koshish karte hain. China mein famine aaya, sukha pada 1958 se 61 ke beech mein aur ye world ka sabse worst recorded famine tha. Nearly 3 crore people died in this famine. क्यों था सबसे बॉस? क्योंकि 3 करोड़ लोग इस famine में मर चुके थे. During those days, India's economic condition was not much better than China. Yet India did not have a famine of the kind China had. Feminists think that this was a result of different government policies in the two countries. अगर हम अपने इकोनॉमिक कंडीशन की बात करें इन कंपैरिजन टू चाइना 1958 से 61 के बीच में हमारा इकोनॉमिक कंडीशन चाइना से बहुत ज़्यादा बेटर नहीं था लेकिन फिर भी चाइना की स्ट्रॉन्ग इकोनॉमिक स्टेटस होने के बावजूद 3 करोड़ पीपल डाइज ड्यू टू फैमिन बट नॉट इन इंडिया एंड इकोनॉमिक सेज दैट दिस एंटायरली हैपेंड ड्यू टू द गवर्नमेंटल पॉलिसीज due to the differentiating government policies in the different nations. So the existence of democracy in India made the Indian government respond to food scarcity in a way that the Chinese government did not. Hua kya? Aisa nahi ki famine ki situation hamare desh mein nahi aayi hogi. First aayi hogi. Lekin hamari Indian government ne respond kiya is situation se. Jab bhi food scarcity aayi to usko solution uske dhoondne ki koshish ki. पर शायद ऐसा काम चाइनीज गवर्नमेंट ने नहीं किया. दे पॉइंट आउट दैट नो लार्ज स्केल फैमिन हैज एवर टेकन प्लेस इन द इंडिपेंडेंट एंड डेमोक्रेटिक कंट्री. इफ चाइना टू हैड मल्टी पार्टी इलेक्शंस एंड ऑपोजिशन पार्टी एंड अ प्रेस फ्री टू क्रिटिसाइज द गवर्नमेंट देन सो मेनी पीपल मे नॉट हैव डाइड इन द फैमिन. अगर हम चाइना की बात करें चाइना में भी मल्टी पार्टी सिस्टम है अदर पार्टीज हैं ऑपोजिशन में जो क्रिटिसाइज कर सकती हैं तो इसके अकॉर्डिंग तो इस तरीके का फैमिन आना और इतने सारे लोगों का मरना पॉसिबल ही नहीं होना चाहिए. सो दिस एग्जांपल ब्रिंग्स आउट वन ऑफ द रीजन व्हाई डेमोक्रेसी इज कंसिडर्ड द बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट. डेमोक्रेसी इज कंसिडर्ड द बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट. डेमोक्रेसी इज बेटर देन एनी अदर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इज रिस्पॉन्डिंग टू द नीड्स ऑफ द पीपल. क्यों हमने कहा? क्योंकि चाइना का जो सिस्टम है वो सिंगल पार्टी सिस्टम है. अदर पार्टीज हैं स्मॉलर 8 अलायंस पार्टीज हैं बट द फाइनल डिसीजन टेकन बाय द सिंगल पार्टी. सो दिस काइंड ऑफ सिचुएशन इज नॉट कॉल्ड डेमोक्रेटिक. वेयर एज इन इंडिया द डेमोक्रेसी इज फॉलो अप फुल्ली. द गवर्नमेंट इज अकाउंटेबल टुवर्ड्स द सिटीजन. सो बाय दिस कंपैरिजन we say that democracy is better than any other form of government. A non-democratic government may and can respond to the people's need, but it all depends on the wishes of the people who rule. Ek non-democratic government jo hai aisa nahi ki respond nahi karenge, ho sakta hai respond kare, lekin ye depend kis pe karta hai? Us vyakti par jo wahan shasan kar raha hai. If the rulers don't want to, they don't have to act according to the wishes of the people. A democracy requires that the rulers have to attend to the needs of the people. So here a solution comes that a democratic government is a better government because it is a more accountable form of government, right?
तो इसीलिए हम लोग डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को एक बेटर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट मान सकते हैं। क्यों मानते हैं बेटा? क्योंकि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट ज्यादा अकाउंटेबल होती है अपने सिटीजन्स के लिए। तो देयर इज अनदर रीजन व्हाई डेमोक्रेसी शुड लीड टू बेटर डिसीजन एंड देन एनी डेमोक्रेटिक नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट। डेमोक्रेसी इज बेस्ड ऑन कंसल्टेशन एंड डिस्कशन। अ डेमोक्रेटिक डिसीजन ऑलवेज इन्वॉल्व मेनी पर्सन डिस्कशन एंड मीटिंग। व्हेन अ नंबर ऑफ पीपल पुट देयर हेड्स together they are able to point out possible mistakes in any decision. So this takes time, but there is a big advantage in taking time over important decisions, right? This reduces the chances of rash or irresponsible decisions. Thus the democracy improves the quality of decision making as well. ठीक है, क्यों हमने कहा कि better form है government का? क्योंकि इसमें जो भी डिस्कशन होते हैं, कंसल्टेशन होते हैं, सबके साथ मिलकर के होते हैं। बहुत सारे लोग इसमें इन्वॉल्व होते हैं, अपने अपने आइडियाज रखते हैं, और जब किसी एक प्रॉब्लम के लिए बहुत सारे आइडियाज आते हैं तो ये भले ही ऐसा ना हो कि सब उससे प्रॉफिटेबल हो, लेकिन ये शॉर्टी जरूर बन जाती है कि बहुत सारे लोगों को इससे जरूर बेनिफिट मिलेगा। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि डेमोक्रेसी इम्प्रूव करती है किसको? Quality of decision making के process को। Understood? Now, this is related to the third argument. Democracy provides a method to deal with differences and conflict. Democracy method provide कराती है dealing का differences और conflict के लिए। So in any society, people are bound to have differences of opinion and interest, right? And these differences are particularly sharp in a country like ours, which has an amazing social diversity. Normally क्या होता है? अगर हम अपने घर की भी बात करें बेटा, तो हमारे घर में अगर 5 members हैं, तो सबके सोचने समझने की क्षमता अलग है, सबके views अलग हैं, सबके opinions अलग हैं। तो फिर जब country हमारे जैसी है, जहाँ इतनी सारी diversity है, तो वहाँ तो obvious है कि opinion और interest में differentiation होंगे। Right? People belong to different regions, speak different languages, practice different religions, and have different castes. So they look at the world very differently and have different preferences. And of course, the preferences of one group can clash with those of other group as well. होता है ना, हमारे घर में भी ऐसा होता है। कई बार ऐसे बहुत सारे मौके आते हैं जब हमारे family members के भी views, opinions जो है आपस में clash हो जाते हैं। तो जहाँ जिस देश में इतने सारे कास्ट, रिलीजन, लैंग्वेज, इतने सारे डिफरेंट तरीके के लोग हैं, तो ऑफकोर्स उनका जो भी डिसीजन, उनके जो भी प्रेफरेंसेस हैं, जो भी ओपिनियन है, उन सब में क्लैश भी होगा ही, कॉन्फ्लिक्ट भी आएंगे। बट द कॉन्फ्लिक्ट कैन बी सॉल्व बाय ब्रूटल पावर। तो हाउ डू वी रिजॉल्व सच अ कॉन्फ्लिक्ट? By brutal power, whichever group is more powerful will dictate its terms and others will have to accept that. But that would lead to resentment and unhappiness. So different groups may not be able to live together for long in such a way. अगर ऐसा होगा तो क्या होगा? Conflict होंगे, तो जो सबसे powerful होगा वो चाहेगा कि सिर्फ उसकी बात मानी जाए, और इससे क्या होगा? Unhappiness arise हो जाएगा. And due to this entire thing, different groups may not be able to live together for long in such a way. Democracy provides the only peaceful solution to this problem. Democracy एक तरीका है जो कि peaceful solution provide कराता है इस problem में। No one is permanent loser. No one is permanent winner in democracy. ऐसा नहीं किसी ने party lose कर दी, election lose कर दिए, तो वो हमेशा permanently lose हो जाए। ऐसा भी नहीं कि कोई जीत रहा है तो वो परमानेंटली जीतता रहे। हमारे कंट्री में तो बिल्कुल ऐसा नहीं है, आप खुद देखते हैं। वी आर बिलोंग्स टू राजस्थान एंड इन राजस्थान आफ्टर एवरी 5 years द गवर्नमेंट चेंजेस। 5 year बीजेपी, 5 year कांग्रेस, दिस काइंड ऑफ सिस्टम प्रिवेलिंग। सो स्टूडेंट्स, दीज 3 arguments वर अबाउट द इफेक्ट ऑफ डेमोक्रेसी on the quality of government and social life, right? But the strongest argument for democracy is not about what democracy does to the government,
It is about what democracy does to the citizen. Even if democracy does not bring about better decision and accountable government, it is still better than other forms of government. ये सारे आर्ग्यूमेंट हमने सुने, इससे हमें एक चीज तो क्लियर हो गई, हम ये तो नहीं कहते हैं कि डेमोक्रेसी बेस्ट है, पर हम ये जरूर कहते हैं कि अदर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट से बेटर जरूर है. बिकॉज़ व्हाई सो? बिकॉज़ डेमोक्रेसी एनहांसेस द डिग्निटी ऑफ सिटीजन एज वी अबव डिस्कस्ड. सो डेमोक्रेसी इज बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल ऑफ पॉलिटिकल इक्वालिटी ऑन रिकॉग्नाइजेशन दैट poorest and the least educated has the same status as the rich and the educated. People are not subjects of a ruler, they are the rulers themselves. क्योंकि government में होता क्या, democratic government में चाहे अमीर है या गरीब है, चाहे uneducated है या educated है, सब equal है. People are not subjects of ruler, they are the rulers. People अपने आप में ही rulers हैं, and even when they make mistakes, they are responsible for their conduct. और कई बार ऐसा होता भी है कि अगर गलती हो गई तो उसको सुधारने का मौका भी मिलता है. So finally, democracy is better than other forms of government because it allows us to correct its own mistake. होता है ना कई बार हम खुद चुनते हैं किस तरीके की गलती की बात करें. We people are responsible to choose the government, right? हम खुद अपने आप चुनते हैं हमारा गवर्नमेंट. और अगर हमसे गलती हो जाए, समटाइम इट्स हैपन, हम जिसको भी चुन रहे हैं उसके बारे में बहुत ज़्यादा नहीं जानते, तो ऐसा भी है कि मिस्टेक्स के चांसेस भी हैं. लेकिन ऐसा नहीं है कि अब वो मिस्टेक्स सुधारी नहीं जा सकती, ऑफकोर्स सुधारी जा सकती है. तो फाइनली हम ये कहते हैं कि डेमोक्रेसी बेटर इसलिए है क्योंकि गवर्नमेंट जो है ऐसा फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है डेमोक्रेसी जिसमें अपनी गलतियाँ सुधारने का मौका भी मिलता है. So students, as we saw above, there is a no guarantee that mistakes cannot be made in democracy. ऐसी कोई गारंटी नहीं है कि डेमोक्रेसी मिस्टेक नहीं होगी, ऑफकोर्स होगी. इतने सारे व्यूज हैं, इतने ओपिनियंस हैं, तो ऑफकोर्स गलतियाँ भी होंगी, बट नो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कैन गारंटी दैट. लेकिन ये सिमिलर गारंटी अदर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट भी तो नहीं देते हैं कि उनसे गलती नहीं होगी. राजा कभी कहता है कि वो कोई गलती नहीं करेगा, वो डिक्टेटर कहता है कि उससे कोई गलती नहीं होगी, तो हम डेमोक्रेसी से भी उम्मीद कैसे कर सकते हैं? उसमें तो बहुत सारे लोगों के व्यूज रखे जाते हैं. बट एडवांटेज इन डेमोक्रेसी इज दैट सच मिस्टेक्स कैन नॉट बी हिडन. बस एडवांटेज क्या है कि कोई भी गलती अगर हो जाए तो वो छुपती नहीं है ज्यादा लंबे समय तक. एंड ऑल्सो देर इज अ स्पेस फॉर पब्लिक डिस्कशन ऑन दीज मिस्टेक्स एंड देर इज अ रूम फॉर करेक्शन एज वेल. आइदर द रूलर्स हैव टू चेंज देयर डिसीजन और द रूलर्स कैन बी चेंज. किस तरीके का करेक्शन रूम मिलता है? या तो रूलर अपने डिसीजन को बदले या फिर हम रूलर बदल देंगे, ये सोल्यूशन मिलता है. सो दिस कैन नॉट हैपन इन अ नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट, राइट? ऐसा नॉन डेमोक्रेसी में थोड़ी ना हो सकता है. सो लेट अस सम इट अप. डेमोक्रेसी कैन नॉट गेट अस एवरीथिंग एंड इज नॉट द सोल्यूशन ऑफ ऑल प्रॉब्लम, बट इट इज वेरी ऑब्वियस दैट इट इज क्लियरली बेटर देन एनी अदर ऑल्टरनेटिव दैट वी नो. Alternative like monarchy and dictator. It offers better chances of a good decision. It is likely to respect people's own wishes, allow different kinds of people to live together. Even when it fails to do some of these things, it allow a way of correcting its mistake and offer more dignity to all citizens. That is why democracy is considered the best form of government. Hope you guys understand. ऐसे chances जरूर मिल जाते हैं कि correction हो सके. So students, this is enough for today. We discuss our next topic in my next video. And the name of the topic is broader meaning of democracy. This topic we will discuss later. Till then, thank you and have a nice day.